Tao Te Ching, verse 7, Lao Tzu. Sky has no desire to prove its vastness. It just is. The tree doesn't ask to be seen, it grows. Likewise, the wise man doesn't ask to be remembered. In disappearing, he is remembered. In putting himself aside, he touches all life. Greatness is not becoming something, what in being nothing. In that nothingness there is vastness, not yours, what of the whole. आकाश शाश्वत है क्योंकि वो अपने लिए नहीं जीता, टिका रहता है इसलिए। इस तरह संत भी स्वयं को पीछे रखते हैं और आगे आ जाते हैं। वे अलग नहीं होते इसलिए सबके साथ एक हो जाते हैं। वे कुछ पाने की कोशिश नहीं करते इसलिए सब कुछ पा लेते हैं, श्रेष्ठ बन जाते हैं। वे अपने ऊपर श्रेय नहीं लेते इसलिए अमर हो जाते हैं। वे महान बनने की चाह नहीं रखते और इसलिए वास्तव में महान हो जाते हैं। आकाश और बूंद। बहुत समय पहले की बात है, पानी की एक छोटी बूंद आकाश से पूछने लगी, आकाश जो अनंत होता है, हे आकाश तुम इतने विशाल कैसे हो? तुम्हें डर नहीं लगता कि कोई तुम्हें देखेगा भी नहीं, सराहेगा भी नहीं? आकाश हंसा नहीं, उसने कोई आवाज नहीं की, शांत रहा जैसे सदियों से रहा है। बूंद ने फिर पूछा, तुम तो सब कुछ हो, फिर भी कुछ होने का दावा क्यों नहीं करते? आकाश ने धीरे से उत्तर दिया, क्योंकि जो खुद के लिए जीता है वह सीमित हो जाता है। मैं किसी का नहीं इसलिए सबका हूं। मैं कभी नहीं कहता मैं बड़ा हूं। आकाश क्या कहता है? मैं किसी का नहीं सबका हूं। मुझ में चांद तारे सूरज सब समाये हुए हैं। मैं नहीं कहता कि मैं बड़ा हूं या छोटा हूं, मुझे फर्क नहीं पड़ता इनसे। इसकी एग्जाम्पल क्या है? बुद्ध को फर्क नहीं पड़ता था, पंडितों को पड़ता है। क्या बोला? सूरज चांद तारे सब मुझ में समा जाते हैं। बूंद चुप रही। फिर उसने कहा, तो क्या मैं भी विशाल बन सकती हूं? आकाश बोला, हां, जब तुम बूंद रहना छोड़ दोगी, खुद को अलग मानना छोड़ दोगी, तो तुम सागर में समा जाओगी, तो बूंद से सागर हो जाओगी। सागर का भाव अनंतता से है। शब्दों में अनंतता नहीं आती, पर फिर भी अनंतता के लिए शब्द यूज करना पड़ रहा है, क्योंकि बोलना जरूरी है। अगर बोलूंगा नहीं तो वीडियो नहीं बनेगी, चुप होके बैठ जाऊंगा। चलो एक और बात कर लेते हैं, बांस और बुद्ध। एक बार एक शिष्य मास्टर के पास आया, अपने मास्टर के पास। उसकी आंखों में उत्सुकता थी, सवाल था, गुरुजी आप हमेशा दूसरों की मदद करते हैं पर अपने लिए कुछ नहीं मांगते कभी भी, क्या आपको कुछ नहीं चाहिए? मास्टर मुस्कुराया और उसे बगीचे में ले गया। वहां एक लंबा बांस का पेड़ खड़ा था, सीधा शांत, न झुका हुआ न घमंडी। मास्टर बोले, इस बांस को देखो, यह ऊंचा है लेकिन कहता नहीं कि मैं ऊंचा हूं। यह खोखला है अंदर से, इसलिए हवा इसे तोड़ नहीं सकती। यह कुछ नहीं चाहता पर सब कुछ पा लेता है। शिष्य चुप हो गया। फिर उसने धीरे से पूछा, तो क्या मुझे भी अंदर से खाली होना होगा? मास्टर ने कहा, खाली नहीं, खुला। जो खुद को नहीं रोकता वही सबके साथ बहता है। जो खुद को रोकता नहीं वही सबके साथ बहता है। बांस इसलिए टेका है क्योंकि वह खुद के लिए नहीं लड़ता। तो शिष्य ने सिर झुकाया। उस दिन से वह अपने जीवन को बांस की तरह जीने लगा, सीधा, शांत और भीतर से खुला, खाली, नथिंगनेस, कंडीशनिंग से परे। तभी नया कुछ आएगा ना, अगर पुराना निकालोगे। एक और कहानी है,
दो लोग जर्मनी में एक गुरु के पास संगीत सीखने गए। एक ने 3 साल पहले सीखा हुआ था, एक नया था। तो जिसने 3 साल पहले सीखा हुआ था, मास्टर उसको बोला, गुरु उसको बोला, तेरे को 5 साल लगेंगे। और जिसने बिल्कुल नहीं सीखा था उसको बोलता तेरे को 2 साल लगेंगे। तो बोलता है दूसरा वाला, मैंने तो 3 साल सीखा है, मुझे तो कम लगना चाहिए। इसने कुछ नहीं सीखा, इसे ज्यादा लगना चाहिए टाइम। बोलता है जो तू मान रहा है कि तूने सीखा हुआ है, पहले वो तुझे भुलाने में 3 साल लगेंगे। तुझे लग रहा है कि तू ऑलरेडी बहुत बड़ा संगीतकार है, तो वो तेरे से साफ करना पड़ेगा, तभी सीख पाएगा ना तू। तो उसमें 3 साल लग जाएंगे। ये खाली है जो दूसरा वाला है, इसको कुछ नहीं आता, इसको मैं सिखा सकता हूं। कप खाली हो तभी उसमें पानी जाता है, भरा हुआ हो तो पानी नीचे गिरता है। तो जो खुद को रखता है अंत में, जो कर्ता भाव नहीं होता जिसके अंदर, वही सबसे पहले पहुंचता है। खाली होना कमजोरी नहीं, संपूर्णता की तैयारी है। खाली होना कमजोरी नहीं, संपूर्णता की तैयारी है। फ्लूट इज एम्प्टी, इज द ब्रेथ दैट फ्लोज। बांसुरी अंदर से खाली होती है, सांस उसके अंदर जाती है तो धुन निकलती है। फ्लूट इज एम्प्टी, इज द ब्रेथ दैट फ्लोज। हर एक कसविन अवर न कोई, सब में जोत जोत है सोई। तो जो पेड़ काटते हैं, जानवर खाते हैं, उनको पता चल जाना चाहिए कि बोला क्या जा रहा है। चेतना की बात हो रही है, प्योर अद्वैत की बात हो रही है। सब गोविंद है, सब गोविंद है, सब गोविंद है। मन तू ज्योत स्वरूप है, अपना मूल पछाण।